વડોદરાની મહીસાગર નદી પરના ગંભીર બ્રિજનો ભાગ ધરાશાયી અનેક વાહનો નદીમાં તણાયા વડોદરા નજીક મહીસાગર નદી પર આવેલ ગંભીર બ્રિજનો એક ભાગ આજે વહેલી સવારે આશરે સાડા સાત વાગ્યાના સુમારે તૂટી પડતા મોટો અકસ્માત સર્જાયો હતો બ્રિજ તૂટવાના કારણે બે પિલર વચ્ચે આવેલો સ્લેબ સીધો નીચે નદીમાં ખાબક્યો હતો અને એ સમયે બ્રિજ પરથી પસાર થઈ રહેલા બે ટ્રક બે ઇકો કાર અને એક પિકઅપ અને અન્ય નાના વાહનો પણ નદીમાં ખાબકી ગયા હતા વડોદરા જિલ્લા કલેક્ટર અનિલ ધામેલિયાએ આ ઘટના અંગે જણાવ્યું કે હવે સુધી પાંચ લોકોને સુરક્ષિત રીતે બહાર કાઢવામાં આવ્યા છે જ્યારે બચાવ કામગીરી હજુ પણ જારી છે અમારું પ્રથમ લક્ષ્ય ફસાયેલા લોકોને જલ્દીથી બહાર લાવવાનું છે સ્થળ ઉપર હાલ તંત્ર ફાયર બ્રિગેડ નગરપાલિકા એનડીઆરએફની ટીમ અને પોલીસ તાકીદે પહોંચી ગઈ હતી સ્થાનિક તરવૈયાઓની મદદ પણ લેવામાં આવી હતી અને રાહત કાર્ય ઝડપથી આગળ વધારવામાં આવ્યું હતું કલેક્ટરે વધુમાં ઉમેર્યું કે બ્રિજ શા માટે તૂટી પડ્યો તેની સંપૂર્ણ તપાસ કરવામાં આવશે પરંતુ હાલમાં સૌથી મોટી પ્રાથમિકતા રાહત અને બચાવ કામગીરી પૂર્ણ કરવી છે रेस्क्यू ऑपरेशन सुबह से शुरू कर दिया है लोकल स्विमर्स ने तुरंत काम किया था बोट्स वहाँ पर आ गई थी साथ ही साथ तुरंत ही नगर पालिका की टीम आ गई थी बी एम सी इमरजेंसी रिस्पॉन्स सेंटर एनडीआरएफ की टीम और बाकी प्रशासन और पुलिस की टीम यहाँ पर तैनात है रेस्क्यू की यहाँ पर कार्यवाही गोइंग है और जल्द से जल्द वो कार्यवाही तुरंत खत्म की जाएगी खास करके अभी ह्यूमन लॉस मिनिमाइज हो उस दिशा में कोशिश कर रहे हैं अभी ज़्यादातर बॉडीज हमने बाहर निकाली है अभी भी तो वहाँ पर जो ट्रक्स और एक पिकअप है उसको बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं ट्रक को बाहर निकालने में थोड़ी दिक्कत हो रही है इसलिए हम मेकेनिकल फोर्स का भी यूटिलाइजेशन कर सकते हैं सर, तो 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 सर कितनी बॉडी अब तक निकाली गई तो अभी तक नाइन बॉडीजी सर आगे की क्या मतलब क्या पांच लोग इंजन है छठा इंजन अभी मिला है तो उनको भी अभी ट्रीटमेंट के लिए हमने प्रोसेस शुरू किया है ट्रीटमेंट अभी चल रही है दो एक लोगों को हमने रिफ़र किया है अपने एस हॉस्पिटल में बाकी अपने सी में ट्रीटमेंट अभी चल रही रही है सर टोटल कितने वाहन अंदर गिरे ये जानकारी पाई है अभी। आप यहाँ पर जो वाहन गिरे उसकी हमें डिटेल्स मिली है उसमें दो ट्रक्स है एक पिकअप वन है एक इसमें इको व्हीकल था एक ऑटो रिक्शा था इतना वाहन अंदर गिरे हैं दो व्हीकल ऐसे थे कि ब्रिज पर लिंगरिंग थे उनको तुरंत ही बाहर निकाला था कुछ लोग अपने आप वहाँ से बाहर निकल गए थे तो बाइक वाले तीन सवार थे वो तुरंत ही बाहर गए थे वो अपने हाँ उनका बचाव हो गया सर स्ट्रैटेजी क्या है अब क्या मतलब आप प्लान कैसा कर रहे हैं तुरंत हमें रेस्क्यू की कामगिरी पहले बाद में करनी है तो रेस्क्यू की कामगिरी ऑनगोइंग है अभी कोऑर्डिनेटेड एफर्ट से रेस्क्यू में जो सबसे पहले अगर कोई ह्यूमन बॉडी है उसको बाहर निकालना है अगर कोई वहाँ पर लाइफ हम सेव करते हैं तो उस दिशा में कोशिश हमारी जारी है सेकेंड प्रायोरिटी उसके बाद जो व्हीकल्स उसको हम बाहर निकालेंगे ट्रैफिक डाइवर्ट ऑलरेडी कर दिया है और बाकी यहां पर जो ट्रैफिक जाम हुआ है उसको भी हम वहां पर धीरे धीरे क्लियर करने की प्रोसेस भी हमने शुरू कर दीजिए थैंक यू सर